स्क्रीन रिकॉर्डिंग साउंड प्रॉब्लम सॉल्व। तो यार हेलो गाइस, काफ़ी दिनों के बाद आपका भाई आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आ गया है। आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को पूरी एंड तक देखना और ध्यान से देखना। तो गाइस आपको पता है कि मैं जब भी यूट्यूब में कोई वीडियो अपलोड करता हूँ तो आपको किसी ना किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाता ही हूँ। और गाइस वो प्रॉब्लम ऐसी है कि 99% लोगों के मोबाइल में आती है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखना। हो सकता है कभी ना कभी ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में भी आ जाए। तो गाइस कभी कभी होता क्या है, जब भी आप अपने मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो तो आपके फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो हो जाती है लेकिन उसमें से आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो गाइस अब सिंपल सी बात है, अगर स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आवाज़ नहीं आ रही है तो ऐसी रिकॉर्डिंग हमारे कोई भी काम की नहीं है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा। ये प्रॉब्लम हमें भी हो गई थी, हमारे मोबाइल में भी हो गई थी। जब भी मैं रिकॉर्डिंग करता था तो उसमें बिल्कुल आवाज़ नहीं आती थी, मैं बड़ बड़ बोलते जाता था लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग में बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही थी। लेकिन अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप सुन सकते हो कितनी क्लियरिटी से मेरी आवाज़ आ रही है, सुन रहे हो ना। तो गाइस यार आज के इस वीडियो में यही प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा बातचीत नहीं करेंगे हम। और यार मैं आपसे बस छोटी सी बात बोलना चाहता हूँ जो सभी यूट्यूबर बोलते हैं। गाइस अगर आपको इसी तरह की वीडियो देखना पसंद है, अगर आप चाहते हो कि आने वाले समय में सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको इस चैनल पे मिल जाए, तो सिंपली आप चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाली बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर लेना। इससे क्या होता है, जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पे डालूंगा तो एक मैसेज आपके पास आएगा, उस मैसेज में लिखा रहेगा कि ट्यूटोरियल स्वामी चैनल पे नई वीडियो अपलोड हुई है, तो आप सिंपली उस वीडियो को देख पाओगे। ठीक है, और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें किसी भी थर्ड पार्टी और बेकार के एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। सिंपली हमें मोबाइल की डिफ़ॉल्ट सेटिंग से छोटी सी ट्रिक को अप्लाई करना है। उस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन पे चले जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन। ठीक है, तो गाइस जैसे ही आप इसको ओपन करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। हो सकता है कि आपके मोबाइल में कोई और स्क्रीन रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन हो, तो गाइस सिंपली आपको उसमें एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। तो आप थोड़ा सा ध्यान देना, यहाँ वहाँ आपको कहीं ना कहीं सेटिंग का ऑप्शन मिल ही जाएगा। तो यहाँ पर मेरे पास देख सकते हो राइट साइड में दिख रहा है सेटिंग का ऑप्शन। जैसे ही आप सेटिंग के ऑप्शन में जाओगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर काफ़ी सारी आलतू फालतू की सेटिंग है जिससे हमें लेना देना नहीं है। इस वीडियो का टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करना, तो हम सिर्फ उसी पर ध्यान देंगे। तो आपको गाइस करना क्या है, यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है आपको। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाता है, कहाँ गया, अरे वो ऑप्शन कहाँ गया, मिस्टर इंडिया हो गया भाई ये तो यही तो था, कहाँ गया। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो सिंपली यहाँ पर लिखा हुआ है साउंड सोर्स। हो सकता है आपके मोबाइल में साउंड सेटिंग के नाम से ओपन हो, लेकिन गाइस मेरे मोबाइल में है साउंड सोर्स के नाम से। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके पास, तो गाइस सिंपली बात है गाइस, मैं अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इसलिए इस पर टैप नहीं हो रहा है। लेकिन गाइस जैसे ही आप इस स्क्रीन सोर्स पे टैप करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाते हैं, 3 ऑप्शन आपको मिलते हैं। आपको सिंपली माइक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी माइक पर क्लिक किया है इसलिए आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है रिकॉर्डिंग में, है ना। तो गाइस करना क्या है, आपको जाना है अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डिंग के सेटिंग में। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड सोर्स का ऑप्शन। फिर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो साउंड सोर्स के ऑप्शन पे तो आपको 3 ऑप्शन मिलते हैं, उसमें से आपको क्लिक करना है माइक वाले ऑप्शन में। जैसे ही आप माइक वाले ऑप्शन में क्लिक करोगे तो आपकी रिकॉर्डिंग में आवाज़ आने लगेगी। जैसे मेरी आवाज़ आ रही है स्क्रीन रिकॉर्डिंग में, वैसे ही आपकी आवाज़ भी आने लगी। तो गाइस सही था वीडियो, गाइस माफ़ करना मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। बाकी ये क्या बोल रहा है कि आपको ये ट्रिक करने के लिए अपनी रिकॉर्डिंग को बंद करना पड़ेगी। अब गाइस अगर मैं रिकॉर्डिंग को बंद करूँगा तो फिर आपको बताऊँगा कैसे है। तो गाइस बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। अगर आप मुझसे व्हाट्सएप पे बात करना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में आपको मेरा मोबाइल नंबर मिल जाएगा। सिंपली व्हाट्सएप में SMS करके आप हमसे बात कर सकते हो। ठीक है गाइस, तो आइए नाइट चैट करते हैं, बाय बाय।